मेरा नाम आलिया है। मैं दूसरी कक्षा फार्म में पढ़ती हूँ। आज मैं जू पार्क आई हूँ। वो डक है और ये मछली खाते हैं और इसका ये बड़ा सा घर है और ये पेड़ों पे रहते हैं। वाह वाह मस्त सारा। तो अब हम ये सब देखने जाएंगे। ब्लैक मंकी है और इसकी ब्लैक है। और इसकी पूंछ लंबी है। दिस इज़ द हॉक डियर। इसकी सींग थोड़ी थोड़ी लंबी होती है और इसका बॉडी का कलर ब्राउन होता है। ओके लो। ये कितनी खूबसूरत जगह है। यहाँ तो बहुत सारे प्लांट्स ट्री हैं और यहाँ पे तो बहुत ब्यूटीफुल फ्लावर्स भी हैं। ये देखो फ्लावर्स पिंक कलर। दिस इज आ संबा। इसका कलर होता है ब्राउन। दिस इज आ सांबर। यह आइसक्रीम कॉर्नर है और हम लोग आइसक्रीम खा रहे हैं। हाय अल्लाह।